याद है तू हक करके कहती थी डी प्रॉमिस मी दैट यू नेवर लीव मी। मैं था पर जब मुझे जरूरत थी बेबी तो मुझे कहीं भी दिखाई दी नहीं। उलझ गई थी यार साली जिंदगी, था बिटवीन अ डेविल एंड अ फकिंग डीप सी। आई विश तू मुझे समझ पाती, उस वक्त में तेरी सबसे ज्यादा नीड थी। जानती है तेरे कारण मैंने कितने दोस्त छोड़े, मैंने उन सब तक बातें की नहीं। मैंने क्या क्या सहा है तेरे चक्कर में, किसी को बता भी नहीं सकता मैं लाउडली। ये सब जानकर भी यू नो क्यों हमेशा सुनता रहता था मैं तेरी की कॉज आई रियली लव्ड यू। और पहले दिन से मैंने तेरे को समझ लिया था अपनी बीवी। कभी लगता है कि मैं ऐसा क्या करूं जो तू मेरे पास वापस आ जाए। मैं तुझे ऐसा क्या बोलूं जो तू मेरे सारे सैक्रिफाइसेस को समझ पाए। काश मैं तुझे बता पाता लड़की हाउ मच यू रियली मीन टू मी। मैं ऐसा क्या करूं जो एक बार तो कम से कम तुझे कभी मेरी याद आए।